अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है व्यूअर। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। अभी तक इम्तियाज़ भाई व्लॉग को सब्सक्राइब नहीं किया, कर लो सब्सक्राइब और पहले वाले बटन को दबा दो और एक प्यारा सा कमेंट कर दो, आगे चैनल को शेयर कर दो। तो आया हूँ भाई के पास, ये मोटरसाइकिल वाली दुकान है, भाई के पास आया हूँ, लेकिन सामान भाई है नहीं। उसके पास जो काम करता है लड़का वो है, मौजूद है इस टाइम, तो उससे मोटरसाइकिल का काम कराता हूँ। जो मोटरसाइकिल काम है, तो ये मेरी मोटरसाइकिल खड़ी है, इसका काम कराता हूँ। पहले ये भाई इस मोटरसाइकिल काम करके फारिग हो जाए तो फिर मोटरसाइकिल का काम करेगा आगे। ओके हो गया। मोटरसाइकिल का ऑयल चेंज कराने आया था, तो अगर वक्त पर ऑयल चेंज ना करवाओ तो मोटरसाइकिल का इंजन ख़राब हो जाता है। एक पहले थी मेरे पास मोटरसाइकिल, तो उसका मैं ऑयल चेंज टाइम से नहीं कराया, इस पर मेरे 10-15 हज़ार का लग गया। इंजन का काम मुकम्मल कर दिया था, यहीं से कराया था, लेकिन टाइम पे ऑयल चेंज कराना चाहिए। अब उसके बाद मैं 1 महीने के बाद ऑयल चेंज करा लेता हूँ। तो ऑयल दिखाता हूँ, ये देखें ऑयल निकल रहा है। अब इसमें नया ऑयल डालेंगे, इसमें ये देखें ऑयल निकल रहा है, तो आधा डब्बा हो गया। तो ऑयल पूछते हैं मैकेनिक से कि ऑयल जल्द पूरे, ये मैंने लेट ऑयल चेंज करवाया, लेट ऑयल चेंज कराया इसलिए ये कम ऑयल निकला है। ये देखें काला शाह हो गया है इस ऑयल के, फिर इसको नया ऑयल बनता है। ये डब्बा आ गया ऑयल का, अब इसमें डलेगा ऑयल और 1 महीने के बाद फिर चेंज कराऊंगा ऑयल। तो ये जो ऑयल निकला है ये फिर वापस बेच देंगे, फिर इसी ऑयल को नया ऐसा जैसे ये डब्बे में ऑयल होता ना ऑयल, ऐसा होगा ऑयल। तो ये देखें इस पे ये कम मोटरसाइकिल में पेट्रोल डलता है और काफ़ी सफ़र कर जाती है मेरी मोटरसाइकिल, शहज़ादी मोटरसाइकिल है। तो अभी ये देखें ऑयल, ये देखें ऐसा ये लाल ऑयल होता है, जैसे जामी शीरी नहीं होती वैसे ऑयल का रंग है ये। तो ये अभी ये चेंज हो गया ऑयल, तो अभी घर की तरफ जा रहे हैं। तो ये उम्मीद है ये आपको व्लॉग पसंद आया होगा, पसंद आया हो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।